अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे पास रिसीवर आया जी इकोलैंक का। ठीक है, 8214 अल्ट्रा। ठीक है, आज हम इसे देखेंगे इसमें क्या मसला है जी। ठीक है दोस्तों, इसको पावर दी हुई है लेकिन ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, तो चलिए इसे ओपन करते हैं और बाकी देखते हैं इसको क्या मसला है। और नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लिए, साथ ही बेल आइकन दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन बार वक्त मिलती रहे। ये देखिए दोस्तों, ये गोटू का मिनी बोर्ड वाला ये गोटू का रिसीवर है। आज हम इसे रिपेयर करेंगे और देखेंगे इसमें क्या मसला है। चलो ये सबसे पहले हमने मीटर लेना है। ठीक है दोस्तों, ये मीटर आ गया जो है। सबसे पहले हमने पावर लगी हुई है इसको। ठीक है, और इसको मीटर को 220 वोल्ट पे कर लेते हैं। सबसे पहले हमने मीटर यहाँ पर जो है 220 वोल्ट चेक करने क्या आ रहे हैं या नहीं। ये देखें 220 वोल्ट जो है 210 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, फिर दोस्तों हमने आगे वोल्ट चेक करने हैं। इसको हम डीसी वोल्ट पे कर लिया मीटर को। तो यहाँ पर हमने 12 वोल्ट चेक करने। ये देखें दोस्तों, यहाँ पर 12 वोल्ट नहीं आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये इसका मतलब ये नहीं कि ये सप्लाई ख़राब है। और यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं। ये देखें, यहाँ पर भी वोल्ट नहीं आ रहा है। ठीक है दोस्तों, ये देखें। अब हमने ये 12 वोल्ट बैटरी वाला ग्रिप उतार लेना है। ठीक है, उतार के तो फिर दोबारा जो है हमने सप्लाई चेक करनी, क्योंकि इसलिए मैं ये बता रहा हूँ कि बाज़ का ये कार्ड जो है शार्ट होने की वजह से भी सप्लाई स्टार्ट नहीं होती। तो इसलिए मैंने कहा भी जैक को उतारें एक दफ़ा, उतार के तो फिर आगे चेक करें। ठीक है, फिर दोबारा हम चेक कर लेते हैं। ये देखें दोस्तों, 12 वोल्ट आने शुरू हो गए। ठीक है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो है इस रिसीवर का ये वाला बोर्ड था। अब दोस्तों इस मीटर को हमने बीप पे करना है। ठीक है, तो बीप पे कर लिया दोस्तों। ये देखें, हमने सप्लाई चेक की, पहले नहीं वोल्ट आ रहे थे। जब ये वाला ग्रिप उतारा है इसका तो सप्लाई ऑन होगी, मतलब कि हमारी सप्लाई ठीक है। ठीक है, आगे हम इस बोर्ड को चेक करना है। ठीक है, इसकी जो शार्ट है वो करनी है, क्योंकि ये शार्ट होने की वजह से जो है ये सप्लाई जो है ऑन नहीं हो रही। दोस्तों अपने एक जो है मीटर की तार ग्राउंड पे देनी है। ठीक है, यहाँ पर मैं दे देता हूँ। ठीक है, तो अब हमने जो है यहाँ से शुरू करना है। ठीक है, यहाँ पर रेगुलेटर चेक करते हैं क्या, यहाँ पर हम इस रेगुलेटर से हम चेक करते हैं। ठीक है, ये देखें यहाँ पर कोई शार्टेज नहीं। आगे वाला चेक करते हैं, यहाँ पर भी कोई शार्टेज नहीं। ठीक है, इसको ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं, यहाँ पर भी कोई शार्ट नहीं। इस फ्लैश आईसी को चेक करते हैं। ठीक है, यहाँ पर भी ये ग्राउंड है। ठीक है, ये देखें यहाँ पर भी कोई शार्ट नहीं। ठीक है, तो अब हम जो है इस रेगुलेटर को चेक करते हैं। ठीक है, ठीक है, इधर भी कोई शार्ट नहीं। ठीक है दोस्तों, अब हम आते हैं इस यहाँ पर। ये देखें दोस्तों, यहाँ पर शार्ट शो हो रही है। ठीक है, ये हालांकि 12 वोल्ट जो है डायरेक्ट 12 वोल्ट यहाँ पर आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी हम चेक कर लेते हैं। ये ग्राउंड है और ये देखें दोस्तों 1.9 यहाँ पर शो हो रहा है शार्टेज, 1.8 1.9। ठीक है, मतलब कि हमारा ये बोर्ड शॉर्ट है, इस वजह से ये हमारा जो है ये इस रिसीवर का बोर्ड ये ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, तो ये दो ऑप्शन हो सकते हैं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, जब दोस्तों ये रेगुलेटर आईसी शार्ट होता है तब भी जो है यहाँ पर जो है शार्टेज आ जाती है। और दूसरे नंबर पर ये जो सिग्नल आईसी है ये भी शॉर्ट है, फिर भी यहाँ पर जो है शॉर्ट हो जाता है। तो या तो दोस्तों ये आईसी शॉर्ट है तो या ये आईसी शॉर्ट है। ठीक है, तो हम सबसे पहले दोस्तों ये वाला जो है ये वाला जो कोयल है ये उतारते हैं। उतार के फिर यहाँ पर शार्ट चेक करेंगे। अगर इसको उतारने से हमारी शार्ट सेट ठीक हो जाती है तो ये आईसी ख़राब है। ठीक है, अगर इस कोयल को उतारने से फिर भी शार्ट रहती है तो फिर हम इस कोयल को उतारेंगे, इसको चेक करेंगे। ठीक है, तो अब मैं हीट गन ऑन करता हूँ। ऑन करके तो इस जो कोयल है इसको उतारता हूँ, उतार के तो फिर हम शार्ट चेक करेंगे दोस्तों। ठीक, अब दोस्तों ये वाली जो कोयल है ये सिग्नल वाले जो कनेक्शन यहाँ पर 12 वोल्ट होता है इसको उतारता हूँ। ठीक है, इसको उतार के तो फिर हम शार्ट चेक करेंगे। ये मैं कोयल इसलिए आपको बता दूँ, मैं ये कोयल इसलिए उतार रहा हूँ कि इसका जो इस आईसी में करंट जो जाता है 12 वोल्ट यहाँ से क्रॉस होकर जाता है
इसलिए मैं यहाँ पर कनेक्शन काट रहा हूँ, इसलिए मज़ीद हमें मालूम होगा कि आईसी शार्ट है, ये वाला आईसी शार्ट है या ये शार्ट है। ठीक है, तो फिर आप दोस्तों ने मीटर लेना है, मीटर को बीप पे कर लेना है। ठीक है, तो एक तार जो है ग्राउंड पे दे लेनी है। ये देखिए मैं एक तार ग्राउंड पे दे रहा हूँ। तो इस आईसी को चेक करना है तो यहाँ पर हमने लगाना है। ठीक है, ये देखिए इस आईसी को चेक करना है तो हमने यहाँ पर देना है। ठीक है, और ये देखिए ये शार्ट पीछे आ रही है वापस। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अगर हम ये देखिए दोस्तों, अब जो है शार्ट जो है ख़त्म हो चुकी है। ये देखेंगे तो दोस्तों, ये देखें यहाँ पर बीप आ रही है और यहाँ पर बीप नहीं आ रही। अगर यहाँ पर बीप आया तो इसका मतलब है ये आईसी ख़राब है। ठीक है, तो क्योंकि यहाँ से 12 वोल्ट यहाँ से 12 वोल्ट इस कनेक्शन में यहाँ पर आते हैं, यहाँ से फ़िल्टर जो कॉइल है यहाँ वहाँ से क्रॉस होके फिर इस आईसी में आती है। ठीक है, तो हमने कॉइल इसलिए उतारी है कि इस आईसी को चेक कर सकें। अब यहाँ पर पहले जो है हमने चेक किया था, यहाँ पर बीप आ रही थी दोस्तों। ठीक है, अब यहाँ पर जो है कनेक्शन चेक करते हैं। ये देखें ये ग्राउंड है और ये जो है गर्म है। ये देखें यहाँ पर बीप जो है चली गई है। ठीक है दोस्तों, तो इसका मतलब ये है ये आईसी ख़राब होने की वजह से ये पूरा कार्ड जो है शार्ट हो चुका था। ठीक है, अब शार्ट का ये है कि ये जो है ये वाला जो सिग्नल आईसी ये ख़राब होने की वजह से पूरा कार्ड जो है डेड हो चुका था और सप्लाई भी बंद हो चुकी थी। वो भी चेक किया तो इस तरह लग रहा था कि सप्लाई भी ख़राब है, लेकिन सप्लाई भी ठीक है और कार्ड भी ठीक है। ये सिर्फ एक आईसी ख़राब है। जो है पुराने बोर्ड होते हैं, मैं अक्सर पुराने बोर्ड जो है जमा करता रहता हूँ। तो ये देखें दोस्तों, ये भी सेम इसी तरह का बोर्ड है और एक और मेरे पास है वही सेम इसी तरह का है। तो इसमें से एक आईसी उतारूँगा और इस तरफ लगा दूँगा और फिर आगे चेक करेंगे। तो इस बोर्ड से मैं आईसी निकालूँगा, ये वाला सिग्नल आईसी, और इधर लगाऊँगा। तो चले इसे उतारते हैं और लगाते हैं। दोस्तों इस आईसी को उतार लेते हैं सबसे पहले। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये वाला जो है आईसी उतार लिया है और ये नीचे भी प्रिंट है इसके नीचे, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल उतरा। ठीक है, अब जो है ये वाला जो है हमने उतारना और उधर लगाना। और इस बात का ख्याल रखना है कि आपने आईसी जो है सीधा लगाना है, उल्टा नहीं लगाना। ठीक है, इस तरफ जो है यहाँ पर जो है पिन 1 आनी चाहिए। यहाँ पर नुक्ता होता है लगा हुआ, निशान होता है आईसी के ऊपर। ठीक है दोस्तों, अब ये इस कोयल को भी हम लगा देते हैं दोस्तों, जो हमने उतारी थी। ये देखें दोस्तों, मैंने जो है आईसी भी लगा दिया और कोयल भी साथ में लगा दी। तो अब जो है इसकी शार्ट चेक करते हैं। सबसे पहले मैं ये तार उतार देता हूँ। ठीक है, तो मैंने आईसी लगाने से पहले आईसी को चेक नहीं किया क्योंकि मुझे मालूम था कि ये आईसी चेक ठीक है, क्योंकि मैंने पहले भी ये आईसी चेक करके रखा हुआ था। तो फिर भी दोबारा जो है रिसीवर की जो है शार्ट चेक कर लेते हैं दोस्तों। ठीक है, ये देखें इस पिन पे शार्ट आ रही थी, ये देखें अब शार्ट नहीं है। ठीक है, आगे इस पिन पे शार्ट आ रही थी दोस्तों, ये देखें शार्ट यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ख़त्म हो गई है। ठीक है, अब दोस्तों इसको पावर दे के चेक करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैंने पावर दे दी है। ठीक है, ये देखें रिसीवर भी ऑन हो चुका है। ठीक है दोस्तों, ये देखें दोस्तों। ठीक है, ये देखें दोस्तों रिसीवर ऑन हो चुका है। ये देखें
ठीक है, अब मैं इसके जो है चैनल भी आप दोस्तों को चेंज करके दिखा देता हूँ। 1 मिनट दोस्तों, ये देखें जी। ठीक है दोस्तों, ये देखें। ठीक है दोस्तों, वीडियो